गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि ये तोता 100 से ज्यादा पंखा लगा लिया है, फिर भी इसे ठंडक नहीं मिलती है। तो ये तोता एक बर्फ का घर बनाकर उसके अंदर सो जाता है। लेकिन तभी ये बर्फ का घर पिघल जाता है और ये तोता गर्मी से जोर-जोर से चिल्लाकर रोने लगता है कि तभी इस तोते का मौर कभी ना पिघलने वाला ढेर सारा बर्फ लेकर वहां आ जाता है और इन बर्फ पर लेटकर ये तोता खुश हो जाता है।